तो भाई अब आ चुके हैं अपना जिम और आज अपना ट्यूसडे यानी बैक बाइसेप का डे है, तो उसको लेंगे। अभी बस वार्म अप वगैरह हो गया है, ये कर ही रहा है। पहला लेट पुल डाउन से चालू करेंगे। पहला आज जो मैं बैक की लूँगा वो है लेट पुल डाउन। पहला लेट पुल डाउन, दूसरा बेंट ओवर, तीसरा पुल ओवर, तीसरा पुल ओवर और चौथा देखता हूँ वो वी वाली ग्रिप से श्रग्स तो लेनी है। वो तो हटा देना, बैक की बता। वो तो ट्रैप्स के हो गए ना, उसके बता रहा हूँ कि अभी जो उसके लेने हैं बैक की उसकी। तो चौथी देखते हैं, चौथी में बेंट ओवर, पुल डाउन, पुल ओवर और एक चौथी एक्सरसाइज लेनी है वो भी, और इसके बाद बाइसेप की चालू करेंगे। और एक तो और हमें ना अगले नेक्स्ट वीक से ना शेड्यूल में भी चेंज करेंगे। ऐसे अभी शेड्यूल हम तीन हफ्ते हो गए मैं, या 4 हफ्ते हो गए, एक 4 हफ्ते ही हो गए, 1 महीना हो गया पुश पुल लेग लेते हुए। उससे भी एफर्ट मतलब इफेक्ट आ रहा है, बट फिर भी हम चेंज करना है शेड्यूल। तो नेक्स्ट वीक से पुश पुल लेग हटा के अपना नॉर्मल एक मतलब वीक में एक ही बॉडी पार्ट एक ही बार करेंगे। वो तो गेनिंग तो है ही, पर गेनिंग पुश पुल लेग से भी हो जाती है। अपना बॉडी टाइप होना चाहिए, डाइट की बात है, और बॉडी टाइप जिसको जो सूट करता है उससे पुश पुल लेग से भी हो जाती है, कैसे भी हो जाती है। बट पुश पुल लेग हम चेंज कर रहे हैं और एक ही बॉडी पार्ट ट्रेन करेंगे नेक्स्ट वीक से। पुश पुल लेग में एक बॉडी पार्ट 2 बार ट्रेन हो जाता है, ये बेनिफिट है बस उसका। बट मेन हमारा गोल है कि अभी गेनिंग पे चलें। तो नेक्स्ट वीक से, इस वीक हम पुश पुल लेग ही रख रहे हैं, नेक्स्ट वीक से जो है वो चेंज हो जाएगा, शेड्यूल हो जाएगा हमारा एक बॉडी पार्ट एक ही वीक बस। तो अभी पहले अपना वर्कआउट स्टार्ट करते हैं तो टॉपिक। तो गाइस, तो भाई वर्कआउट हो गया अपना, और अभी बारिश हो रही है, पर फिर भी मैंने इसको बोला कि घर जाएंगे। वो भाई तेज हो रही है दिख रहा है इसमें अभी भाई कोई नहीं, चलेंगे यार, क्या हो गया। अबे भीगते हुए चलेंगे। अबे भाई कुछ ज्यादा ये छतरी रखी है, इसे उठा लूँगा। अबे छतरी रखी है, इसकी उठा लूँगा। 5 भाई रुक जा यार, रुक के चलने भाई। कितनी देर रुकेगा जब क्या पता भाई, रुक जा जल्दी। नहीं रुकेगी भाई, आधे घंटे से पहले तो रुकेगी नहीं, और मेरे को घर जाके खाना भी खाना भाई। तो भाई कुछ नहीं होता, बारिश में भीगती तो 5-13 घर तो भाई अब एक बार जाते हैं, क्योंकि बारिश में तो फ़ोन निकालूंगा नहीं, क्योंकि ब्लॉग फ़ोन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फ़ोन ख़राब हो गया तो ब्लॉग आएंगे ही नहीं। चलो अबे भाई चल ना, अब तो निकल जाओ, अब तो निकल जाओ। शर्मा फ़ोन तो डिक्की में डाल ले। अब मैं फ़ोन है हाथ में कैसे आऊँ। भाई बारिश हो रही है, तो ये तो भीग गया। बारिश के बाद क्या करा जाए यार, अभी चलते हैं। मैं घर जाने की मना कर रहा हूँ, इसको जाने के लिए। मेरा घर तो देखिए ना, मेरा घर तो 12 गली दूर है बस, तेरा घर तो जहांगीरपुर है, तू अपना देख ले। तो 10 मिनट। अबे सुन, मेरे को छोड़ और घर निकल, आज दिल्ली डूब जाएगी। ये तो मेरे को पता ही तेरी मीटिंग कैंसिल करवा ली। शर्मा शक्ल दिखाई हो। पूरे भीग गए भाई, पूरे। ठंडी बारिश हो रही है। ठंडी तो बारिश गर्म कब होती है भाई, कह रहा ठंडी बारिश। आराम से ये होगा, ठीक है। फ़ोन या मैसेज डाल दियो उसको, मेरे को नहीं उस। तो भाई जिम से आ चुके हैं, और मैं अब थोड़ा बारिश में भीग गए थे तो नहा लिया था बारिश में। उसके बाद अब नहा के निकला हूँ, और अब बस कुछ खाते पीते, क्योंकि जिम से आके मैंने कुछ नहीं खाया था, सीधा बारिश थी, बाहर ही चला गया था मैं। तो अब ज़रा कुछ खाते हैं, देखते हैं क्या बना है क्या नहीं। इडली तो मैं खाता ही नहीं, साउथ इंडियन तो मैं फूड ही नहीं खाता, कुछ सांभर इडली चटनी जो भी है, साउथ इंडियन नहीं खाता मैं, रिजेक्टेड। ये क्या नहीं, दम आलू है ये, मेरे को लगा पनीर है, दम आलू या अचार सूख रहे हैं हमारे। अचार है, पता नहीं क्या है, जो भी है। हाँ अचार ही है ये, आम का अचार, आम है ये, कच्चे आम भी सूख रही हैं। दम आलू रोटी, दही तो है नहीं, तो दही आलू तो भी खाऊंगा नहीं, ला भी नहीं सकता, क्योंकि गली में भर गया पानी पूरा। तो दही तो रखी नहीं, दूध वगैरह रखा है, पता नहीं क्या है, तो देखते हैं, खाते पीते हैं दम आलू और रोटी। तो इसे खाते हैं, गली में तो पानी भर गया, इसलिए दही आलू तो मैं खा नहीं सकता। दही जो लाता तो नीचे वाली दुकान भी बंद हो गई है एक बार। अब तो बारिश वैसे भी हल्की है, ठंडी।
गली में पानी दिखाऊंगा, पूरा स्विमिंग पूल बन गया। बाकी आज का पंप चेक करो, बैक और बाइसेप। तो अभी बस खाना वाना खाते हैं, उसके बाद देखता हूँ सोऊंगा क्या करूँगा क्या नहीं। और अभी टाइम भी हो रहा है, वैसे भी 3 बजने वाले हैं। खाना खाता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ जो भी होगा सब कुछ। तो भाई एक बार निकल चुका हूँ, शर्मा आ गया घर के नीचे। तो अभी टाइम हो रहा है 5:30 में, खाना वाना खा के बस सो ही गया था। अब बस एक बार शर्मा आया, उसके बाद लवांश को उठाते हैं। तो तभी नहीं रहा भाई ब्रेक शर्मा आराम से लगा यार, अभी सर्विस पे सही है भाई, सर्विस पे सही है। स्कूटी ब्रेक वेक बिल्कुल गच कर दी है, तो फीलिंग नहीं आ रही स्कूटी चलाने की, बिल्कुल टाइट कर दी है ब्रेक। मौसम देख पर तेरी जगह कोई और होना चाहिए था। हायर कर ए गंदी शक्ल, वो अगर स्कूटी तूने ठोकी, रुक जा डडियल तू करना क्या चाह रहा है? सुना भाई, बात सुना। अब एंटर तो कर गया, ऐसे खाली है तो वापस निकलेंगे तो कितना अजीब लगेगा। नहीं खाली हाथ थोड़ी जाएंगे, कुछ तो मंगाएंगे। हट जा, तो मंगाएंगे कुछ। शर्मा आता है ना, बेइज्जती करवाता है। शर्मा बेइज्जती पानी बेटा, इस पानी के भी पैसे हैं। अरे करा यार कल भाई, कल से हम दोनों 75 हार्ड चालू कर रहे हैं। इसलिए आज क्यों दाढ़ी कटवाने का, दाढ़ी का कटवानी हम तो बस कट की सोच रहे थे। अबे ये थोड़ी है दाढ़ी अलग है ना, सिस्टम चल रहा है। दाढ़ी और बालों का कोई सीन नहीं है भाई कुछ। तो भाई आज कल 75 क्योंकि चीट मिल नहीं कर पाएंगे, तो आज खाने आए हैं। तो शर्मा जो है ना मेन्यू वो सब करा ले, तेरी कसम से 75 दिन बाद खाने को मिलेगा फिर। वो कपल्स है ना, कपल गोल्स। लवांश आ जाओ, आगे आ जा भाई। ये 75 हार्ड करने से पहले मिल ली जा रही है पूरी। अतुल्य कैशियर। शर्मा यार फोक भी चाट रहा है, अच्छी शर्मा। आज तो भाई खाना यार, आज भाई छोले भटूरे खाने का मन था यार, पर सुबह में मजा आता है। अबे शर्मा हिल तो रही नहीं इधर से बाइक। भाई शर्म यहाँ रख के स्कोट मारूंगा। किसको? उसको रख ले, बातें सुन ले। लवांश चीट करना है भाई, दबा के चीट करना है। कल से 75 हार्ड चालू हो जाए। आरएन का चीट करेगा। कौन चीट कर रहा है? हाँ वो तो चीट करेगा, चीट तो अभी वो कर रही है। एक मिनट भाई, एक बेस्ट बात, जिम कर गई, जिम कभी चीट नहीं करती। सही बात है। अब तू इसे बंद कर दे एक बार, वो देख बुर्गिर फ्राइज डेजर्ट। हाँ शर्मा हाथ नहीं, एक ना पाइप। अबे इससे हटियो, इससे ना मैं टेक्निक बताऊँ क्या होती है। पाइप खाली बोतल लेते हैं, पाइप डालते हैं, शोरूम है मेरे पापा का। अबे नहीं, बोतल को ऐसे दबाते हैं। चोरी करते हैं इसके घर पे पेट्रोल। सर्विस सेंटर पे आती होगी स्कूटी फुल। अच्छा, पापा अपनी बाइक में से निकाल के नई गाड़ी में डाल, हाँ तो चोरी कहते हैं उसे। अपनी गाड़ी में से निकाल के अपनी गाड़ी में, अपनी गाड़ी अपनी नहीं किसी दूसरे की गाड़ी तो डाल रहे हैं ना उसमें। गाइस फिर से पिज्जा की जगह सब्जी आ गई है यार। ये बिस्तर भाई सही बता रहा हूँ, देखो बिस्तरों पे हो ना, चॉइस इसकी ऐसी है। ये बिस्तरों पे ये लेके आया ये भाई साहब। चॉइस क्या सही तो चॉइस भाई बिस्तरों पे आओ तो बिस्तरों पे कुछ मत खाओ भाई। हमने तो ट्राई करने के लिए मंगाया ये, फिर उन्होंने सब्जी पैटी दे दी इन्होंने। ये तो किसी और वजह से लेके आए ना। हाँ ये तो कैचिंग करने आया था। तो लोग में डरना चाहिए। निकल चुका होगा पानी। चोर दिखाऊं चोर, ये चल रहा अतुल्य और लवांश चोर। आइयो जरा साइड में, फालतू बोल रहा है क्या? परमानेंट थर्ड स्टॉप चारू जूस हट, बस यहाँ से थर्ड। हाँ फोर्थ, उस पर तो कुछ खाए नहीं होते, ये बेवकूफ़ लेके गया था। कोई सा भी सुबह बहुत शॉप हुए हैं आज हम भाई। ब्लो बहुत ब्लैक। हाँ बैठ वेटर। क्या गलीचपन आवे लेके आ चल। तो भाई ये हो गया आज का अपना जो भी था। कल से 75, कल से प्योर मील चालू है लवांश। परसों से और चीट कल से तू परसों बता। घर की मेयोनीज कुछ भी नहीं कुछ नहीं, पकड़ मेरे को। क्लीन रखना है भाई। 4 लीटर पानी, हाँ वो सब तेज बोल। 4 लीटर पानी और अपना क्लीन डाइट, ठीक है, और 2 वर्कआउट, और वही अपना 3 एक आउटडोर, एक कंसिस्टेंट हेल्दी खाना, जिम का हेल्दी खाना, घर का भी तला भुना नहीं खाना। हाँ तला भुना नहीं खाना। हाँ भाई घर का तला भुना भी नहीं खाना, पहले बता दिया। चीनी भी खत्म। तो सुबह ब्रेक। तो अब चल रहे हैं घर, हो गया अपना। अबे हो गया शेयर, अभी बता देंगे। आप जा रहे हो ठीक है, यहीं से निकलते हैं अतुल्य और अपने घर, हम अपने घर। तो
भाई अब घर आ गया हूँ और अब हो रहा है टाइम 9 बज रहे हैं। तो घर पे भी आज ना ऐसे पनीर रोल बना है और इसमें पनीर रोल में भी ना ये रहा पनीर हट गया इसमें। अबे तू है ही गंदी से, अगर तू आप में आप आ जाती है अच्छा। तो इसमें से पनीर है। अब मैं प्याज खाता नहीं और मम्मी ने मेरे को बोला इसमें से प्याज छाटने। तो इसमें से प्याज छाटने क्योंकि मैं सब्ज़ी में प्याज नहीं खाता, कच्ची खा लेता हूँ, पर ये सब्ज़ी में भुनी वगैरह होती है ना ये नहीं खाई जाती मेरे से। तो ये मेरे को छाटना है, फिर इसका रोल बनाएंगे मम्मी। तो इसको छाटता हूँ और फिर इस भाई साहब को घुमाने भी ले जाना है ना टाइगी। तो भाई अपना रोल बन गया, रोल और हरी चटनी। तो पनीर है इसके अंदर, पनीर रोल। तो इसके बाद यार आइसक्रीम भी खानी है। आइसक्रीम मैं वहाँ खाना भूल गया, अब याद आया आइसक्रीम खाएंगे। उसके बाद से आइसक्रीम खाऊंगा लास्ट। उसके बाद अपना चैलेंज वैसे भी शुरू कर दूँगा कल से। तो अभी इसको ख़त्म करते हैं फिर खाते हैं आइसक्रीम। तो भाई फाइनली यार लास्ट अपनी आइसक्रीम, इसको खाते हैं फिर कितने दिनों बाद नसीब हुई है। माँ जी आप भी कर लो चैलेंज। आइसक्रीम है एक चैलेंज है, उसको 75 दिन तक फॉलो करना है। 75 दिन कुछ बाहर का नहीं खाना, कुछ नहीं करना है, मतलब कर लोगे? जेफ कर लेगा, जेफ। 75 आर्ट मत हाँ। कर, जेफ का बर्थडे है उस पे तो क्या हो गया, बर्थडे तो मेरे बर्थडे पे भी 75 पड़ जाएगा। उसके बाद रक्षाबंधन है, उसके बाद कोई बात नहीं, सब हो जाएगा। उसके बाद फिर अगर बाद में करूँगा तो दिवाली भी पड़ेगी, ऐसे तो फिर कर ही नहीं पाऊंगा। तो भाई आइसक्रीम इसके बाद पता नहीं कब खाने को मिले। जेफ ने तो सॉफ्ट ही खाई है, टाइगर ने भी टिया, तू भी और कर अब मैं ले। रोज कुछ ना कुछ लेकर आऊंगी बाहर से। तो ले आ, डिसिप्लिन चैलेंज है ये, ऐसे नहीं है। पता है एक भी रूल टूटा ना तो शुरू से स्टार्ट करनी पड़ेगी। तुझे चिढ़ाऊंगी चिढ़ने को क्या होता है। पूरे लाला के। तो भाई अपना इसको खाते हैं और 75 कल से स्टार्ट करूँगा। तो कल से अपनी शॉर्ट्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये भी कर रहा है क्या, इसको ये भी कर रहा है, देखते हैं कब तक रहता है रेगुलर। तो इस व्लॉग को रखते हैं यहीं तक, नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए जय श्री राम। जेफ को दिखा।